ताजमहल दुनिया के 7 अजूबों में से एक है और इसकी खूबसूरती को बयां करना मुश्किल है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ताजमहल के ऊपर से हवाई जहाज उड़ना मना है? अगर नहीं तो चलिए जानते हैं। दरअसल दोस्तों, साल 2006 में सरकार ने अधिनियम जारी किया था। इसके तहत ताजमहल को नो फ्लाइंग जोन में रखा गया है। बता दें, देश का ऐसा कोई क्षेत्र या स्थान जहां पर हवाई जहाज को उड़ने की अनुमति नहीं होती है, उसे नो फ्लाइंग जोन कहा जाता है और ऐसा सरकार ने उसकी सुरक्षा और खूबसूरती को बनाए रखने के लिए किया है।